आपको बता दें, मध्य प्रदेश के सीहोर से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां लगातार हो रही बारिश ने अब श्यामपुर तहसील में मुश्किलें बढ़ा दी है। जी हां, श्यामपुर तहसील के कई गांव में बारिश का पानी घुस गया है। कई इलाके पूरी तरह जलमग्न हो चुके हैं। हालात ऐसे हैं कि चारों तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है। कई जगहों पर लोगों के फंसे होने की भी खबर है। वहीं अहमदपुर मुख्यालय से कई गाँव का संपर्क प्रभावित हुआ है, जबकि श्यामपुर तहसील मुख्यालय से भी कई गाँव का संपर्क टूटने की सूचना है। हालांकि राहत की बात यह है कि प्रशासनिक अमला पूरी तरह अलर्ट है। अधिकारी लगातार प्रभावित इलाकों पर नजर बनाए हुए हैं और हालात का जायजा लिया जा रहा है। फिलहाल बारिश का दौर जारी है, ऐसे में प्रशासन की चुनौती बढ़ती जा रही है। सीहोर में बारिश से बिगड़ते हालात पर लगातार अपडेट सामने आ रहे हैं।